إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ زمر کی ایک آیت کا آخری حصہ تلاوت کیا گیا. ترجمہ یہ ہے ہلاکت ہو تباہی ہو جہنم ہو ستیہ ناس ہو ایسے لوگوں کا جن کے دل سخت ہو گئے یعنی او ٹو دوز ہوز ہارٹس had hardened against the remembrance of Allah. تباہی ہو ہلاکت ہو ایسے لوگوں کے لیے جن کے دل اللہ کی یاد سے سخت ہو گئے. پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی کہ جب دل سخت ہو جاتا ہے تو پھر وہ اللہ کو بھول جاتا ہے, اس لیے کہ ذکر کا عین اپوزٹ نسیان ہے. ذکر کا مطلب وہ یاد کرنا, اور یہاں کہا گیا ہے کہ تباہی ہے ایسے دلوں کے لیے جو اللہ کے ذکر سے اللہ کی یاد سے سخت ہو گئے ہیں. ظاہر ہے کہ دل جب سخت ہو جائیں تو پھر اللہ کو یاد نہیں کرتے, یاد نہیں کرتے یعنی بھول جاتے ہیں. مطلب اس کا ایسے لوگوں کے اوپر حکم کیا لگایا گیا, اولئک فی ضلال مبین, یہ لوگ سب کے سب کھلی ہوئی گمراہی میں جن کے دل سخت ہو گئے. اب اس سختی کا علاج کیا ہے, دل اگر سخت ہو جائے تو ان کو نرم کیسے کیا جائے؟ نرم ہوگا دل تب آنکھوں سے آنسو نکلیں گے. ایسی آنکھوں سے آنسو نکلتے ہی نہیں جن کے دل سخت ہو. پتھر سے کہاں پانی نکلتا ہے, لوہے سے کہاں پانی نکلتا ہے. نرم ہونا چاہیے, نرم زمینوں سے چشمے ابلتے ہیں, پتھر سے پانی نہیں نکلتا, لوہے سے پانی نہیں نکلتا. اب اس کو نرم کرنا ہے سختی. اگلی جو آیت ہے اس کے اندر اس سختی کا علاج بتایا گیا ہے. مان بادی آیت ہے کیا, اللہ نزل ثانی فویل للقاسیۃ قلوبهم من ذکر اللہ اولئک فی ضلال مبین. آگے علاج, اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانیہ تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم
ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله لا ذكر الله. فرمایا گیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے سب سے حسین بات نازل فرمائی. کیا بات! یعنی قرآن حکیم کو احسن الحدیث کہا گیا تھا. سب سے حسین بات! دنیا میں ویسے ہر طرف حسن بکھرا پڑا ہوا ہے, ایک سے ایک حسین چیزیں موجود ہیں, مگر سب سے حسین احسن الحدیث. احسن یہ اس میں تفضیل ہے, اس کی اضافت جب کسی چیز کی طرف ہوتی ہے تو انگریزی کا سپرلیٹیو ڈگری بن جاتا ہے, جی, بیسٹ آف دا بیسٹ. احسن الحدیث, تمام باتوں میں سب سے زیادہ حسین اگر کوئی بات ہو سکتی ہے تو اللہ کا کلام قرآن حکیم. کیا سمجھا آپ نے؟ سمجھ میں یہ بات آئی کہ کوئی حسین چیز ہوتی ہے نا, حسین چیز, تو آدمی اس کی طرف بار بار نگاہیں کیوں اٹھاتا ہے, کیوں بار بار دیکھتا ہے؟ جانتے ہیں کہ اس لیے کہ حسن جو ہوتا ہے نا وہ یجذب القلوب, دلوں کو کھینچتا ہے. حسن کے اندر یہ تاثیر ہوتی ہے کہ وہ دلوں کو کھینچتا ہے, دلوں کو کھینچتا ہے. تو چیز جتنی زیادہ حسین ہوگی دل کو اتنی ہی زیادہ اپنی طرف اٹریکٹ کرے گی, کھینچے گی. اب قرآن جب سب سے حسین چیز ہے تو کائنات میں اس سے زیادہ کون سی ایسی چیز ہو سکتی ہے جو اس سے زیادہ کسی چیز کو یا دل کو اٹریکٹ کرے؟ لیکن ویسے دل بھی تو ہونا چاہیے اٹریکٹ ہونے والا. اللہ نزل احسن الحدیث, اللہ تبارک و تعالی نے سب سے حسین بات نازل فرمائی ہے قرآن حکیم. اب اس حسن کو دیکھنے کے لیے آنکھیں چاہیے نا, اور اس حسن کو دیکھنے کے لیے یہ سر کی آنکھیں درکار نہیں ہیں, بلکہ اس حسن کو دیکھنے کے لیے دل کی آنکھیں درکار ہیں. دل سے اس حسن کو دیکھا جاتا ہے, یہی وجہ ہے کہ قرآن حکیم کو دل کے اوپر نازل کیا گیا ہے, یہ دل کے اوپر نازل ہوا ہے. تو اللہ نزل احسن, آیت کریمہ ایسی ہے کہ گھنٹوں گفتگو کی جائے, ہمیں جلدی سے گزرنا ہے اس آیت کریمہ سے. اللہ نزل احسن الحدیث, ہم نے اللہ تبارک و تعالی نے سب سے حسین بات نازل فرمائی. اب حسن کی تقسیم ہو رہی ہے, حسن کی تقسیم کر رہا ہے اللہ. کتاب متشابہ, یہ ایک حسن ہے یہ اس کتاب کا. کیا؟ کہ کتاب متشابہ, یہ کتاب ایسی ہے جو ایک دوسرے کے مشابہ ہے. مشابہ کا مطلب ساری باتیں حسن میں ایک جیسی ہیں. ایسا نہیں کہہ سکتے کہ یہ کم حسین ہے اور یہ زیادہ حسین ہے. ایک بات یہ حسن کی تقسیم ہے, جی. کتاب متشابہ, ایک جیسی کتاب ہے, مشابہ مشابہ ایک جیسی. اور دوسرا مطلب یہ ہے اس کتاب کا حسن یہ ہے کہ ایک بات دوسری بات کی تصدیق کرتی ہے, جی. اور بھی بہت سارے معنی ہیں اس کے. حسن کی اگلی تقسیم مثانیہ, ایک کتاب کو اگر ایک بار پڑھ لیا جائے تو دوبارہ پڑھنے کا جی نہیں کہتا, آدمی بور ہو جاتا. اچھا تو اس ناول میں, ارے وہی ہے نا وہ بٹلر جو تھا اسی نے قتل کیا تھا نا, مالک کے مکان گئے, ناول کا خلاصہ آدمی آگے کہ قاتل کون ہے, کلر کون تھا, پھر دوبارہ اس کو اٹھا کر کے دیکھے گا نہیں. لیکن یہ کتاب ایسی ہے مثانیہ, بار بار اس کو پڑھا جاتا ہے, بار بار پڑھنے کے بعد بھی آدمی بور نہیں ہوتا ہے. بار بار پڑھنے کے بعد بھی بور نہیں ہوتا ہے, یہ اس کتاب کا حسن ہے جو دنیا کی کسی کتاب کے اندر موجود نہیں ہے. ایک بار ایک کتاب کو پڑھتا ہے آدمی تو پھینک دیتا ہے اٹھا کر کے, دوبارہ نہیں پڑھتا ہے. اس لیے کہ اس کی پوری کہانی اور پوری تفصیل, اس کی پوری ڈیٹیلس اس کے ذہن میں ہوتی ہے. لیکن یہ کتاب ایسی ہے کہ جتنی بار پڑھو اتنی بار آدمی کا دل چاہے گا کہ پڑھے گا. یہ حسن کی دوسری تقسیم ہے, کتاب متشابہ مثانیہ. تیسری تقسیم تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم, دنیا کی کوئی بھی کتاب پڑھیے
तो उससे अक्ल को नफ़ा मिलता है। अक्ल कहते हाँ है, ये बात तो है। यानी दुनिया की सारी किताबें अक्ल को अपील करती हैं, अक्ल को मुतमईन करती हैं या अक्ल को मुतमईन नहीं करती, लेकिन ये किताब ऐसी है, इसका हुस्न ऐसा है कि डायरेक्ट ये दिल से ताल्लुक रखता है, दिल को अपील करता है। और कैसे अपील करता है, तक्षैरु मिन्हु जुलूदुल लदीन यख्शौन रब्बहुम, जो लोग अपने रब से डरते हैं उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, तो बाल खड़े। कशअरीला बोलते हैं जिल्द के ऊपर बालों का खड़ा हो जाना, वकफा शारो, यानी बाल का खड़े हो जाना चमड़े के ऊपर, उसको कहते हैं कशअरीला। तक्षैरु मिन्हु जुलूदुल लदीन यख्शौन रब्बहुम, जो लोग अपने रब से डरते हैं। कुरान हकीम का हुस्न ये है कि डायरेक्ट दिल को अपील करता है, और इस तरह अपील करता है कि आदमी के बदन के जिल्द के ऊपर, जिल्द के ऊपर बाल जो है वो खड़े हो जाते हैं। इसका तीसरा हुस्न तक्षैरु मिन्हु जुलूदुल लदीन यख्शौन रब्बहुम, फिर ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله, फिर उनके बाल जो जिल्द के ऊपर खड़े हुए हैं ये बैठ जाते हैं। क्यों? इसलिए कि जिल्द नरम हो गई है। जिल्द जब टाइट होती है तब बाल खड़े होते हैं, और जिल्द अगर नरम हो जाए तो बाल बैठ जाते हैं। क्या मतलब हुआ? जब आदमी आयत वईद को देखता है, जहन्नम का मंजर देखता है, और अल्लाह तबारक व तआला का गुस्सा देखता है, गजब देखता है उसका नाफरमानों के लिए, तो डर के मारे जो अपने रब से डरते हैं उनके जिल्द, उनकी जिल्दें सख्त हो जाती हैं और बाल खड़े हो जाते हैं। फिर ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله, ذکر اللہ سے مراد اللہ کا ذکر جب بولا جائے, جانتے کیا مراد ہوتا ہے جی, اللہ کی رحمت مراد ہوتی ہے۔ کیوں؟ جب اللہ کو یاد کرنے کا معاملہ آتا ہے, ذکر اللہ جب بولا جائے, مفسرین نے لکھا ہے کہ جب ذکر اللہ بولا جائے تو اس سے مراد ہوتا ہے اللہ کی رحمت۔ اللہ کی, کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کی رحمت اس کے غضب پر غالب ہے۔ جی, اس نے ایک کتاب لکھ رکھی ہے, اس نے اللہ نے, اور وہ کتاب اس نے اپنے پاس عرش پر رکھ رکھی ہے, عرش پر اپنے پاس ہی رکھ رکھی ہے اس کتاب, وہ کتاب, اور اس میں کیا لکھا ہوا ہے, ان رحمتی تغلب غضبی, میری رحمت میرے غضب پر غالب ہے۔ اسی وجہ سے جب بھی ہم پڑھتے تھے بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت رحمت کا دو بار تذکرہ ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, جب اللہ کی یاد آتی ہے تو اس کا رحم یاد آتا ہے۔ اللہ ان رحمتی تغلب, سب سے پہلے وہ رحیم ہے, بس بعد میں دیکھا جائے بعد میں کیا ہے, وہ نہیں دیکھ رہے۔ رحمتی تغلب غضبی, اللہ کا ذکر جب آتا ہے, اللہ کی یاد, تو سب سے پہلے اس کا رحم یاد آتا ہے۔ اور ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ, جب اللہ کو یاد کرتا ہے تو اللہ کو یاد کرنے کا مطلب یہ ہوا کہ اس کا رحم یاد آتا ہے, اور جب رحم یاد آتا ہے تو پھر اس کی جلد نرم ہو جاتی ہے۔ پھر یہ جو بال کھڑے ہیں یہ جلد کے نرم ہونے کی وجہ سے جو کھڑے ہیں وہ پست ہو جاتے ہیں, اور پھر وہ قلوبهم, اور ان کے دل نرم ہو جاتے ہیں۔ تو دل کی نرمی کا علاج قرآن حکیم۔ اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانیہ تقشعر من جلود الذین یخشون ربهم ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ۔ جی, گویا کہ قسوت کا عین اس لین ہے, لین, فویل للقاسیہ, سخت, ثم التلین جو فی نرم ہو جانا, یعنی قصوہ کا عین اپوزٹ لین ہے, نرم ہونا۔ کیا آیت کریم, آہنگ دیکھو کیسا, کیا خوبصورت انداز ہے بولنے کا۔ اللہ اللہ نسل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانیہ تقشعر منہ جلود الذین, دیکھ رہے ہیں جیسے روانی ہو, فلو ہو کلام میں, ایسا کلام ہم لوگ محسوس کر سکتے ہیں۔ ہم لوگ تو عربی کے, عربی ادب طالبی ہیں, تو محسوس ہوتا ہے کہ بات کہاں سے کہی جا رہی ہے۔ اللہ, انسان تو بول ہی نہیں سکتا اس طرح, اتنے اعلیٰ انداز, نہ حسین انداز ہے بولنے کا, جواب نہیں جواب۔ فویل للقاسیۃ قلوبهم من ذکر اللہ اولئک فی ضلال, وہاں بھی ذکر ہے اور یہاں بھی ذکر ہے۔ جی,
दाद नहीं दी जा सकती, तारीफ नहीं की जा सकती इस कलाम की। सुभान अल्लाह हो गया, इसी किताब की अजमत को हम लोगों ने भुला दिया है। इसी वजह से 57 ममालिक हैं सिर्फ लाज जूते खा रहे हैं। 57 ममालिक हैं, दुनिया के मुट्ठी भर लोगों ने इनके ऊपर कब्जा कर रखा है इसी वजह से। और सहाबे किराम को ये सारे के सारे ममालिक हवाले कर दिए गए थे। हाँ, उन्हीं की देन है ये, हम लोगों ने क्या किया है। और जो दे करके गए उसको बचा नहीं पा रहे हैं हम। ये वही सहारा नशीन थे जिन्होंने इस किताब को अपने सीने से लगाया, और सीने से लगाने की बरकतें ही ऐसी मिली कि अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी दुनिया इनके हवाले कर दी इस किताब की वजह से। तो इस किताब को सीने से लगाने की वजह से कौम ने उरूज हासिल किया, और इस किताब को छोड़ देने की वजह से ये कौम पस्ती के तहत सारा में पहुंच चुकी है। वजह ये, मैं पूछता हूँ 57 ममालिक में कहाँ कुरान हकीम के पूरे अहकाम नाफिज हैं? कौन कुरान हकीम के मुताबिक फैसले करता है? कुरान कहाँ है? कुरान तो हमारी जिंदगियों से निकल चुका है, हमारे समाज से निकल चुका है, हमारे मुल्क से निकल चुका है, तमाम ममालिक से निकल चुका है। कुरान है कहाँ? कहीं नहीं, हमारे दिलों से निकल चुका है, हमारी जिंदगियों से निकल चुका है। तो हमारे साथ जो भी हो कम है, कम है। फिर शिकायत किस बात की? शिकायत किस बात? सारा किया धरा तो हमारा है। साहब कराम की मजलिस नहीं इसे कुरान से सस्ती थी। आइए एक हदीस देखते हैं। हदीस सब वान अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال لي النبي صلى الله عليه وسلم اقرا علي قلت يا رسول الله اقرا عليك وعليك انزل قرنا فقرات سوره النساء حتى اتيت الى هذه الايه فكيف اذا جينا من كل امه بشهيد وجينا بك على هؤلاء شهيدا قال حسبك الله فالتفت اليه فاذا عيناه تزرفان رواه البخاري في كتاب فضائل القران حضرت امام بخاری رحمه الله اس پوری حدیث کو ایسے ہی کتاب فضائل القران بخاری شریف میں لائے راوی حضرت عبداللہ بن مسعود ہے حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ تمام صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں اچانک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے مخاطب ہو کر کے فرمایا عبداللہ قرآن پڑھو اقرا علی مجھے قرآن سناؤ تو حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں میں نے حیرت سے کہا یا رسول اللہ اقرا علیک وعلیک انزل میں آپ کو قرآن سناؤں قرآن تو آپ پہ نازل ہوا ہے آپ کہہ رہے ہیں میں سناؤں آپ نے فرمایا قلت نعم محبوب کا کلام تیری زبان سے سننا چاہتا ہوں پڑھ حضرت عبداللہ بن مسعود نگاہیں جھکا کر کے سورہ نساء کی تلاوت کرنے لگے سارے صحابہ خاموش ہیں وہ پڑھتے جا رہے ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ جب میں اس آیت پر پہنچا فکیف اذا جینا من کل امت بشہید وجینا بک علی ہؤلاء شہیدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسبک اللہ رہن دے رک جا میں تو سر جھکا کر کے قرآن پڑھنے میں مشغول تھا جب میں نے نگاہ اٹھا کر دیکھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں آنسوؤں سے بہہ رہی تھیں اور آپ کا رخ سارے مبارک آنسوؤں سے تر تھا حسبک اللہ فالتفت الیہ فاذا عیناہ تزرفان اس آیت کریمہ میں بات ایسی کیا تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے کہنے لگے رہن دو اب اس آیت کریمہ پر غور کرنا ہے دیکھو فکیف اذا جینا کیف جب بولا جاتا ہے کیف کے بعد جو اذا آتا ہے جو عربی کا اصول ضابطہ ہے جب کہا جائے کیف بھی قیدا کانا قضا تیرا کیا ہوگا تیرا کیا ہوگا رے اگر ایسا ہو تو کیف بھی قیدا کانا قضا تیرے ساتھ کیا ہونے والا ہے اگر ایسا ہو تو تیرے ساتھ کیا ہوگا وہی ہے فکیف اذا جینا فکیف اذا جینا من کل امت بشہید اے ہمارے حبیب آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے اگر ایسا ہو کیا ہو کہا ہم ہر امت سے اس کے اوپر ایک گواہ بنا کر کھڑا کریں گے یعنی جتنے بھی انبیاء آئے ان کی امتیں ہیں تو ہر نبی کی امت پر
उसी के नबी को गवाह बना करके खड़ा किया जाएगा। ये उम्मत है इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इब्राहिम को खड़ा किया जाएगा। ये नूह की कौम है, नूह अलैहिस्सलाम को शहीद बना करके, शाहिद बना करके खड़ा किया जाएगा, गवाह बना करके, शहीद और शाहिद गवाह बना करके। और फिर नबी से कहा जा रहा है कि आपको आपकी उम्मत पर तो गवाह बनाया ही जाएगा, इसके अलावा आपको और आपकी उम्मत को तमाम उम्मतों के ऊपर गवाह बनाया जाएगा। कितनी बड़ी जिम्मेदारी होगी, कितनी बड़ी जिम्मेदारी है। एक तो आपकी उम्मत के लिए आपको गवाह बनाया गया, और फिर तमाम अंबियाए किराम की उम्मतों पर आपको गवाह बनाया जा रहा है, आपको भी और आपकी उम्मतियों को भी। कैसे इधर जीना, इसका मतलब यह हुआ कि यह बहुत बड़ी जिम्मेदारी है गवाही देना। पहले दो मसले इसमें समझ लें, एक तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती मिल करके तमाम अंबियाए किराम की उम्मतों के बाब में गवाही देंगे, इजमा मोतबर है, मसला निकला, इजमा मोतबर है, हुज्जत है इजमा जी, ये इस आयत करीमा से मालूम हुआ। शर्त यह है कि इजमा इजमा पता ही हो। और दूसरे, इस आयत करीमा में खत्म नबूवत की तरफ इशारा है, यानी यह आयत करीमा खत्म नबूवत की दलील है। कैसे? कि हर उम्मत के ऊपर उसके नबी को गवाह बना करके लाया जाएगा, और आपके और आपके उम्मतियों को तमाम उम्मतियों के ऊपर गवाह बना करके लाया जाएगा। पता ये चला आपके बाद आने वाला कोई नबी नहीं और आपके बाद आने वाली कोई उम्मत नहीं, लिहाजा ये इजमा है और इजमा कतई है, और इसके साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खत्म नबूवत की दलील भी है ये आयत करीमा। और फकई फ़ैद जीना के अंदर उस मामले को बहुत बड़ा बना करके पेश किया गया है कि क्या होगा आपका जब आपको गवाह बना करके लाया जाए। आप रोए किस बात पर? रोए इस बात पर कि आपको अपनी उम्मतियों की बदामालियां याद हो गई और आपको उनके ऊपर गवाही देनी है। तो जब शाहिद रो पड़े तो मशहूद अलैह को कितना रोना चाहिए, नजर लगाइए। गवाही देने वाला रो पड़ा है तो हम लोग, हम गुनहगारों के ऊपर जिनके ऊपर नबी की गवाही होगी, मशहूद अलैह को कितना रोना चाहिए। कभी रोए, कभी आंखों से आंसू। यहां शाहिद रो पड़ा है गवाही देने वाला, और जिसके ऊपर गवाही दी जा रही है उसे कुछ पता ही नहीं है कि मेरे साथ क्या होने वाला है। फलतफत्तु इलैहि फ़ैदाइना तज़रीफ़ान, मैंने जब अपनी आंखें उठा करके देखी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जा रहे थे। समझ में, गवाही देने वाला रो रहा है और जिसके खिलाफ गवाही दी अब बदामलों के ऊपर उन्हें कुछ खबर ही नहीं है कि क्या होने वाला है हमारे साथ। यह बदनसीबी है इस उम्मत की। फकई फैदा जीना मिन कुल्ली उम्मत भी शहीद व जीना भी कर शहीद। गोया उन्वान ये था कि दिल को नर्म करने का सबसे बड़ा जरिया क्या है। जरिए तो बहुत हैं लेकिन सबसे बड़ा जरिया क्या है बताया गया कुरान हकीम। ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ो, ज़्यादा से ज़्यादा समझो, और उसे अपनी ज़िंदगी में लाओ, अपने समाज में लाओ, अपने घर में नाफिस करो, ये तब दिल जो सख्त है वो नरम होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह इसरा के अंदर इरशाद फरमाया, कुल आमिनू बिही अव ला तुमिनू, ऐ मेरे हबीब आप इनसे कह दीजिए कि चाहे तुम ईमान लाओ या ईमान न लाओ। किसे कहा जा रहा है? इनकार करने वालों से, जो कुरान के ऊपर ईमान नहीं लाते उनसे कहा जा रहा है ईमान लाओ उस पर, किस पर? कुरान पर। ही का मर्जा कुरान यकीन है। कुल आमिनू बिही, आप कह दीजिए कि उस पर ईमान लाओ, औला तुमिनू या उस पर ईमान न लाओ। तखीर है, इख्तियार दिया जा रहा है कि इख्तियार है चाहे ईमान लाओ या ना। ये तखीर नहीं है, तहदीद है। ये तहदीद ये है कि कुरान तुम्हारे ईमान लाने और ना लाने का मोहताज नहीं है। ईमान लाओगे कामयाब हो जाओगे, नहीं ईमान लाओगे तबाही तुम्हारा मुकद्दर है।
ये तखीर नहीं है ईमान लाओ या ना लाओ, तहदीद है ये हैं कि कुरान तुम्हारे ईमान लाने और ना लाने का मोहताज नहीं है। मोहताज तुम हो कुरान के, कुरान तुम्हारा मोहताज नहीं। बोले आमीनू भी हो गया तुम। एक बात बोलूं, ये जो कुरान का इनकार करते हैं वो कुरान को जलाने तक परामादा हो जाते हैं। जानते हैं ऐसा क्यों है? ऐसा इस वजह से कि जितने भी आधा इस्लाम हैं, इस्लाम के दुश्मन हैं, ये दोनों महाजों के ऊपर इस्लाम से शिकस्त खा चुके हैं। हुज्जत के मैदान में और कुव्वत के मैदान, दोनों मैदानों में ये हार चुके हैं। दलील भी इनके पास नहीं है और ताकत भी इनके पास नहीं है कि कुरान हकीम को मिटा सके। ताकत हो तो कुरान जैसा बना करके लाओ ना, कयामत तक के लिए वो चैलेंज। अरे जलाता क्यों है? कुरान के चैलेंज को कबूल कर, बना करके वैसा कुरान ले आ ना, जलाता किस लिए? जलाता कहे तो गोया इस्लाम ने इनको दोनों मैदानों में शिकस्त दे दी, हुज्जत के मैदान में भी और कुव्वत के मैदान में भी। और चूंकि इस्लाम नाम है कुरान और सुन्नत का, कुरान का नाम है, ये इस वजह से जला रहे हैं, इस वजह से ईमान नहीं ला रहे हैं, इसलिए कि कुरान हकीम इन नालायकों की मनमानियों के सामने दीवार बनकर के खड़ा हुआ है। तुम्हारी मनमानियां नहीं चलेंगी, जिंदगी उस तरह गुजारनी है जिस तरह मैं बोलता हूं, ऐसा होता है। अब एक तरफ इनकी मनमानियां हैं और दूसरी तरफ इनकी मनमानियों के सामने कुरान हकीम दीवार बनकर के खड़ा हुआ है, तो जलेंगे नहीं? तो खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाला मसला। इन नालायकों को जानना चाहिए कुरान को जलाने से क्या मिलने वाला है। कुरान को बच्चे बच्चे के सिने में कितने मौजूद हैं, अभी हम ही हैं, कितने लोग हैं यार। कुरान जला दिया जाए, कह दिया जाए कि 24 घंटे में लिख करके दे देना, दोबारा लिख करके दे देंगे, दोबारा कागज पर लिख करके दे देंगे, ये रात पर आने की। तो जला क्यों रही, ये नहीं समझ में आ रहा है। असल में ये जला नहीं रहे, अंदर से जल रहे हैं ये, और अंदर से जलने का जो बुखार है और जो गुस्सा है वो कुरान हकीम के ऊपर उतार रहे हैं। क्यों? इसलिए कि कुरान इनकी मनमानियों के सामने आहनी दीवार बनकर खड़ा हुआ है। चलने नहीं देंगे हम तुम्हारी, चलना है इस तरीके से जैसे मैं बोलता हूँ, ये नहीं करना है, ये करना है, ये नहीं करना है, ये करना है, ये नहीं करना है। अब इनकी मनमानियों के सामने खड़ा हो गया है ना, तो अब तरह तरह के इल्जाम। तो कुरान टेरर को हवा देता है, तो कुरान जो है इस चीज़ को हवा देता है, कुरान जो है इस चीज की बात करता है वगैरह। और हुक्म देखो कैसा लगे, कुरान हकीम के अंदाज के ऊपर, उसलूब के ऊपर गौर करो। ईमान लाओ उसके ऊपर या ना लाओ। अच्छा आगे कहा जा रहा है, इन्नल लवीन उतुल इल्म मिन कबली। देखिए ईमान कुरान हकीम को बहुत डूब करके पढ़ना पड़ता है, इसके खास उसलूब है समझने के लिए। ईमान लाओ या ना लाओ, उसके बाद ऐन इल्म का तस्करा किया जा रहा है, इल्म का। इसका मतलब कुरान हकीम पर ईमान न लाने वाला और कुरान हकीम को बुरा भला कहने वाला, जलाने वाला जाहिल आदमी, जाहिल है। बोलता कुरान कुल आमिनू भी औला तुमिनू इन्नल्लजीन उतुल इल्म। ईमान लाओ या ना लाओ, उसके बाद कहा जा रहा है इन्नल्लजीन उतुल इल्म, यानी इनकी इस हरकत के मुकाबले में इल्म का हवाला दिया गया, इनके मुकाबले में उतुल इल्म का हवाला दिया गया, उलुल इल्म, यानी ये जाहिल है। इनकार के पीछे और जलाने के पीछे सिर्फ और सिर्फ इनकी जहालत कार फरमा। एक नुक्ता और भी मालूम हुआ, मालूम यह हुआ दुनिया के सारे उलूम पढ़ लो, अगर तुमको कुरान का इल्म नहीं है तो यहाँ तो खड़े नहीं हो सकते, यहाँ नहीं खड़े हो सकते जी। आप इंजीनियर हो जाइए, डॉक्टर हो जाइए, बहुत बड़े टीचर हो जाइए, अगर आपको कुरान हकीम का इल्म नहीं है आपको नीचे ही बैठना है, यहाँ नहीं खड़े हो सकते तुम, यहाँ नहीं खड़े हो सकते तुम। इसलिए आप कुतुब इल्म नहीं है, और इल्म का मतलब वो है जो कुतुब समाविया से मुस्तफाद हो, आसमानी किताबों से जो चीज़ मिले हमें उसे इल्म कहते हैं। तो इन्नल्लज़ीन उतुल इल्म मिन कबली, आपसे पहले जिनको इल्म दिया गया इससे मुराद अहले किताब के उलमा हैं। कहा गया है तुम हो कि कुरान पर ईमान नहीं ला रहे हो, तुम तो जाहिल हो। और जिन लोगों को किताब का इल्म दिया गया वो इंजील पढ़ते हैं और तौरात पढ़ते हो, उतुल इल्म है ये, इन्नल्लज़ीन उतुल इल्म मिन कबली। इदा युतला अलैहिम, कुरान हकीम का असर देखो
कि जब इनके सामने कुरान पढ़ा जाता है, बड़े बड़े आलिम हैं ये, इंजील पढ़ा हुआ है इन्होंने, इन्होंने तौरात पढ़ा हुआ है, उतुल इल्म है ये, इनके सामने जब कुरान हकीम की तिलावत की जाती है, इदा उतराए यखिरून लिल अदकान सुजदा, अल्लाहु अकबर, वो अपनी थोड़ियों के बल सजदे में गिर जाते हैं। तुम हो कि तंग करके खड़े हो जाते हो इसलिए कि तुम जाहिल हो, और ये जो आलिम है ये तो झुक रहे हैं। खुरूर जानते हैं किसको बोलते हैं? खुरूर, इसके अंदर तीन चीजें होती हैं, तीन चीजें। खर्रा का मतलब होता है कोई चीज ऐसे खड़ी हुई है उसके बाद ऐसे गिर जाए, इसको खुरूर बोलते हैं। जैसे अरबी का शेर है, अमर इब्न कुलसुम के कसीदे का आखिरी शेर है कि इदा बलगल फितम लना सबीयुन तखिरु लहुल जबादर साजिदीना, हमारे कबीले के एक एक बच्चे के बारे में तुमको मालूम है, इतना बहादुर होता है कि जब वो जवान होता है तो उसके सामने बड़े बड़े जवाबरा सजदे में गिर जाते हैं। यह हमारा कबीला है बोलता है वो शायद। इदा बलगल फिताम लना सबीयुन तखिरु लहुल जबाबरु साजिदीना तो यखिरून लिल अज़कान सुज्जदा। खुरूर का मतलब होता है तो खड़ा हुआ है ऐसे गिर गया नीचे। खुरूर के अंदर एक तो होता है गिरना, खड़ा हुआ है गिरना, और इस गिरने के अंदर तेजी होती है, सुरात दो। अरे भाई यूं गिर रहा है ना, तो अब गिरा तो सीधा था, झुक गया, एक झुकना, और दूसरे सुरात तेजी से गिरा, और जब गिरता है तो आवाज आती है, धम की आवाज आती है। वह कि खुरूर के अंदर तीन चीजें होंगी, एक तो गिरना और दूसरे तेजी के साथ गिरना और तीसरे आवाज आना। जैसे खुरूर कहते सौतुल माई, पानी जब बहता है तो उसकी जो आवाज होती है किलकिल करती हुई, इसको कहते सौतुल माई, इसको खुरूर बोलते। तो यखिरूना धड़ाम से गिर पड़ते हो, अल्लाहु अकबर, यानी कुरान हकीम सुनने के बाद इख्तियार नहीं रह जाता आदमी को, अल्लाहु अकबर, और वो धड़ाम से गिर जाते हैं, तेजी से गिरते हैं, तेजी के साथ गिरते हैं, धड़ाम से गिर जाते हैं। अच्छा, आदमी जब गिरता है तो चेहरे के बल गिरता है, जकन माने तो थोड़ी होता है, थोड़ी के बल कहां गिरता है, थोड़ी के बल कहां गिरता है, लेकिन यहां कहा गया यखिरून लिल अज़कान, और लामज़ली का मतलब तो और अजीबोगरीब है। तो पहले समझा देते हैं कि थोड़ियों के बल गिरने को, अरब का मुहावरा है कि जब आदमी चेहरे के बल गिर जाए, ऐसे खड़ा हुआ हो और पूरी तेजी के साथ जमीन पर गिर पड़े, तो उसे खर्रा अलल अज़कान से ताबीर करते हैं। जैसे इमरान कैस का शेर है, कहते हैं कसीद लामिया में, फाज़हा यसुहुल मा हौल कुतैफतिन, फाज़हा यसुहुल मा हौल कुतैफतिन यकुब्बु अलल अज़कान तौहल कनहबली। कनहबल एक दरख्त होता है, और दौह का मतलब होता है, दौहा का मतलब होता है बड़ा दरख्त, जिसकी जमा आती है दौह। तो ये कनहबल के जो बड़े बड़े पेड़ हैं, ये मकाम कुतैफा के इर्द गिर्द, हौल कुतैफतिन, मकाम कुतैफा के इर्द गिर्द कनहबल के जो बड़े बड़े दरख्त हैं, जब हवा चलती है बारिश के साथ तो ये दरख्त अपनी ठोड़ियों के बल गिर जाते हैं, यकुब्बु अलल अज़कान दौहल कनहबल। तो दरख्तों की ठोड़ी कहाँ होती है, दरख्तों में थोड़ी होती है, थोड़ी कहाँ होती है, यह गोया मुहावरा है ये कि सीधा खड़ा हुआ है और सीधा खड़े होने के बाद धड़ाम से नीचे गिर जाना, इसको ताबीर किया गया है कप्पा अल अस्कान या खर्रा अल अस्कान। तो ये धड़ाम से गिर पड़ते हैं, जैसे कि वो दरख्त गिर पड़ता है बारिश की वजह से और हवा की वजह से। फाज़हा यसुहुल मा हौल कुतैफतिन यकुब्बु अल अस्कान दौहल कनाब। और एक मतलब और भी है कि आदमी जब बेख्तियार गिरता है तो आदमी की फितरत ये है, अल्लाह तबारक ताला फितरतों का खालिक है, वो बोलता है कि ऐसा होता है, ऐसा ही होता है। इंसान फलसफा है ये, फितरत का नफ्सियाती फलसफा है कि जब इंसान गिरता है बेख्तियार तो सबसे पहले अपने चेहरे को बचाने की कोशिश करता है जी, और ज़मीन पर पहले अपने हाथ को टेकता है ताकि उसका चेहरा ज़मीन पर गिरकर जख्मी न हो जाए। ये कायदा है, जब गिरता है तो पहले अपने हाथों को टेकने की कोशिश करता है ताकि उसका चेहरा बच जाए, और जब चेहरे को बचाता है तो सबसे करीब ज़मीन पे जो चीज़ रहती है, जो उज़्व रहता है सर का, ज़कन थोड़ी है, ये कलाम है बोलने का, जानते हैं ये खिरून लिल। हमने दुनिया के तमाम फ़लसफे पढ़ रखे हैं, ये फ़लसफा पढ़ो, वो फ़लसफे किसी लायक नहीं है जो पढ़ रहे हो तुम,
कोई मतलब नहीं उस फलसफे का जी। वो अक्ल को तक को अपील नहीं करता, दिल को क्या अपील करेगा? भोंडा फलसफा। यखिरून, अच्छा अला लस्का नहीं का थोड़ियों के बल गिरना तो अला लाना चाहिए ना, ले लाया गया लामजिल लामजियरली जेर जेर मान नीचे, अला ना ला करके जेर लाया गया, गोया कि नीचे जेर बे जियर भी अलिफ जियर ई, तो जियर किधर होता है? नीचे होता है ना, तो खुरूर तो ऐसा था ना ऊपर से नीचे गिरा थोड़ी होके बल, और थोड़ी ये जमीन के सबसे ज्यादा करीब, फिर लामजियली लाया गया जो उसके मुनासिब है खुरूर के, लामजियली जेर ली क्या कलाम है यार। और सुज्जदा, फिर आदमी सजदे में चले गए। क्या समझे? यहां सिर्फ आजा है खाली, थोड़ी है, हाथ है, बदन है, ये गिरा है। अब वयकुलून सुभान रब्बिना, अगली आयत वयकुलून सुभान रब्बिना इन कान वादु रब्बिना लमफूला, और कहते हैं कि हमारे रब तो पाक है। अल्लाह, सजदे में गिरे, अब सजदे में गिर करके तस्बीह बयान कर रहे हैं। इसी वजह से कहा गया है कि सजदे में सिर्फ तस्बीह चलती है जी, सुभान रब्बिया अला तस्बीह। वयकुलून, कहते हैं सुबहान रब्बिना, हमारा रब पाक है। अब देखो ये गिरने वाले ये जितने भी आजा हैं सब बदन के आजा हैं। अच्छा, अब जबान भी शामिल हो गई है, जबान पर तस्बीह है, सजदे में सर है, थोड़ियों के बल गिरा हुआ है, आजा पस्त है, अब जबान भी तस्बीह बयान कर रही है। वयखिर वयकुलून सुबहान रब्बिना, जबान शामिल हो गई कि मेरे रब का वादा हमारे रब का वादा होकर रहेगा जो उसने वादा किया। उसके बाद कहता है वयखिरून लिल अज़कानी, देखो फिर रिपीट किया गया उसको, वयखिरून लिल अज़कानी यबकूना, और वो गिरते हैं थोड़ियों के बल रोते हुए, यबकूना रोते, वीपिंग क्राइंग, रोते हुए वो जमीन के ऊपर गिरते हैं। देखो यहां रोते हुए जमीन पर गिरते हैं, क्या समझे? आजा तो गिरे, उसके बाद जबान सुभान रब्बिना, फिर उसके बाद आँखों से आंसू, और आँखों से आंसू क्यों निकले हैं? इसलिए कि दिल तड़प उठा है। गोया कि जब कुरान सुनते हैं लोग तो आज़ा मुतासिर होते हैं, और आज़ा के साथ जबान भी शरीक हो जाती है तस्बीह में, और साथ में दिल शरीक होता है, और दिल शरीक होता है तो आंखें बहती हैं, इसलिए कि अगर दिल नर्म ना हो तो आंखों से आंसू बहने का सवाल ही पैदा नहीं होता। यबकून, गोया कि तमाम मशायर, तमाम जज्बात, तमाम एहसासात, तमाम आजा सब मिक्स हो गए हैं, और मिक्स होने के बाद ये पूरी की पूरी कैफियत बनी है। अल्लाह, यह है कुरान हकीम का, सब समझ में आया? कुरान हकीम है ये कुरान, इतनी बुलंदी से बात करता है, आपको समझ में आया जी? قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. اور جب وہ روتے ہیں تو ان کا خشوع بڑھ جاتا ہے. خشوع سمجھتے ہیں کس کو بولتے ہیں؟ وہاں دیکھو عجیب بات ہے कि आंसू भी कैसे गिरता है, ऊपर रहता है फिर गिरता है। खुरूर कैसे हुआ? ऊपर था नीचे गिर गया थोड़ी के बल, फिर सजदे में चला गया गिर गया, फिर उसके बाद गिरता है थोड़ियों के बल, फिर रोता है, और रोता कैसे है? जब दिल ऐसे खड़ा था ऐसे झुक गया ऐसे जी, खुशू कहते हैं झुक जाने को। इधर ता ता रासू, जब आदमी अपने सर को झुका ले तब कहा जाता खशा, गोया के आदमी जब सर झुका ले ऐसे सीधा करता है ऐसे हुआ ता तारा सब, तो कहते खुशू, और जब आंखें झुक जाए बलंदुए से झुक जाए तो कहते खशतिल अस्वाद। कुरान हकीम ने कहा मैदान हश्र के अंदर लोगों की निगाहें नहीं उठेंगी, लोगों की निगाहें झुकी हुई, वो खशतिल अस्वाद आवाजें झुक जाएंगी, और खाशियत अनफसारहुम उनकी निगाहें झुकी हुई होंगी, आवाजें झुकी हुई, और झुकने का अपोजिट क्या होता है? बुलंद। आदमी जोर से नहीं बोलेगा डर के मारे, तो गोया कि कोई भी चीज खड़ी है झुक गई है,
आवाज खड़ी थी झुक गई, खशातिल अस्वार, आंखें खड़ी थी झुक गई, खाशियत अनफसारुम, और दिल खड़े थे झुक गए। अलम यहनी लिल्लजीन आमनू अन तख्शा कुलूबहुम लिज़िक्रिल्लाह, तो बोला के अगर दिल झुक जाए तो कल्बे खाशे, निगाह झुक जाए तो बसरे खाशे, और आवाज झुक जाए तो सौते खाशे, खशातिल अस्वार रहमान बेजीदहुम खुशुआ। जी आंखें जब बह पड़े और दिल नर्म हो जाए तब आदमी का दिल जो खड़ा रहता है, सख्त रहता है, सख्ती के बाद इसे झुक जाता है। बेजीदहुम खुशुआ, इसको कहते हैं खुशु। और नमाज में यही खुशु ही मतलूब है। कद अफलहल मुमिनून अल्लज़ीन हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, जैसे हर चीज़ की एक रूह होती है तो नमाज की रूह भी खुशु है। हमारी नमाजों के तरीके कहाँ हैं? कभी रोए खड़े होकर के रोए कभी? कैसी नमाज है? रूटीन है, पढ़ रहे आ रहे वजू बता रहे पढ़ के निकल रहे, रूटीन है ये नमाज का, एक उसूल है, एक अंदाज है नमाज का, कुरान पढ़ने का एक हमने रूटीन बना रखा है। यहाँ तो बहरहाल गनीमत है हमारे यहाँ, दूसरों के यहाँ देखो अगर आप नबी आ जाए तो कहेंगे यही इस्लाम का जुमला आया था जो ये लोग पकड़े हुए हैं। टाइम काफ़ी हो गया, चलिए बंद करते हैं। वाखरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह।